हे गाइस, अगर छोटे बच्चों में या फिर बड़े अडल्ट पीपल्स के अंदर भी अगर सूखी ठंडी हवा ड्राई कोल्ड विंड में जाने से या उसके एक्सपोज़र की वजह से अगर सूखी खांसी हो गई है, ड्राई कफ हो गई है, हॉर्सनेस टाइप की हो गई है, गला बैठा हुआ सा लग रहा है और रात के समय पे प्रॉब्लम बढ़ जाती है, रात में एग्रेवेशन हो जाता है, रात को खांसी और ज़्यादा हो जाती है, तो एकोनिटम नेपिलस को आप यूज़ कर सकते हैं 30 पावर में। इससे जो खांसी है बदलते मौसम की वजह से या फिर ठंडी हवा लगने की वजह से उसमें आराम लगने लगता है। एंड इफ़ यू लाइक दिस वीडियो, सब्सक्राइब माय चैनल।